सो दिन भर बच्चों के साथ खेलने के बाद फाइनली मुझे याद आ ही गया कि मुझे अपनी गाड़ी का टायर चेंज करवाना है। ये देखो मेरी बाइक का टायर बिल्कुल घिस चुका था। तो मैं अपनी बाइक को लेके चला गया मैकेनिक के पास और मैंने एक टायर चूज़ किया जो कि मुझे पड़ा 3000 रुपये का। और उस टायर को मैंने दे दिया मैकेनिक को। और ये देखो मेरी गाड़ी का टायर निकाल रहे हैं एलॉय से। ये अलग कर रहे हैं टायर को और ये मशीन में रख दिया इन्होंने नया टायर चढ़ाने के लिए। दोस्तों इस टायर की इन्होंने मुझे गारंटी भी दी है। और मेरी बाइक काफ़ी टाइम से यार सही नहीं चल रही थी, मतलब काफ़ी प्रेशर फील हो रहा था। और नया टायर लगवाने के बाद अब मेरी गाड़ी काफ़ी अच्छी चल रही है दोस्तों।